गाइस अभी अपन चेक करेंगे हमारी गाड़ी का साउंड फुल स्पीड में जाएगा। तुम्हारा भाई ब्लॉग में बने रहना। जय श्री राम। अपना पेंटर वॉश हो रहा है क्योंकि आज जाएगा ये बाहर और जहाँ भी जाएगा वहाँ तब मजा आएगा। मेले में जाएंगे आज आखिरी माता मेले में। गाइस अभी हम जा रहे हैं आखिरी माता मेले में, मैं और मेरा भाई और जिया जी और ये दो है छपरी बेरोजगार। ये देवीलाल है, विनोद का छोरा। अभी थोड़ा यहाँ खड़े होके फोटो वोटो खींचेंगे। उसके बाद फुल हाइपर राइड होगी आज तो। इस दिन का तो इंतज़ार रहता है मुझे हर बार। ये हमारे गांव के सगस बाबू जी मोस्ट डेंजरस बाबू जी। गाइस ट्रैफिक लग चुका है, मेरे को निकलने नहीं दे रहे यार। गाड़ी अंडरस्टैंड चला रहा मैं। ये भी पागल हो गया ये तो। लेग कसन पकड़। करता बंद